वुल्फ एक ऐसा जानवर जो अपने डिसिप्लिन और उसूलों के लिए जाना जाता है। एक वुल्फ कभी किसी मरे हुए जानवर को नहीं खाता। ना ही तुम कभी एक वुल्फ को सर्कस में परफॉर्म करते हुए देखोगे। अनलाइक सम अदर एनिमल्स, वुल्फ्स अपनी मदर्स एंड सिस्टर्स के साथ मेटिंग नहीं करते। एक वुल्फ अपनी पूरी लाइफ में सिर्फ एक पार्टनर रखता है। जब एक वुल्फ के पेरेंट्स बूढ़े हो जाते हैं, यंगर जनरेशन बाहर जाके शिकार करती है और अपने पेरेंट्स के लिए खाना लेके आती है। इसीलिए हम एक वुल्फ को एक परफेक्ट सन कहते हैं। अब तुम एक वुल्फ से बहुत कुछ सीख सकते हो। अपनी लाइफ में डिसिप्लिन लाओ और एक सेट ऑफ रूल्स बनाओ। नो मैटर व्हाट हैपेंस, तुम उन रूल्स को कभी नहीं तोड़ सकते, क्योंकि अगर तुम्हारी लाइफ में डिसिप्लिन नहीं है, तुम चाहे जितनी मर्जी कोशिश कर लो, यू विल नेवर बी एबल टू मेक इट बिग।